कौन है यार, किसके दमा हो गया? क्या मैं कमंदर? कमंदर? क्या बताएं यार, यहाँ किसी दुई शब्द अंग्रेजी बोल दो तो मुंह ही ताकता रह जाता है। पेशेंट हो? नहीं, हलवा बेचे आए हैं। मतलब पेशेंट हो? तुमका क्या नजर आ रहा? अरे दादा, प्रभु, मालिक, पेशेंट हो तो यहाँ बैठो आके, इतना कह रहे हैं। ठीक है, जहाँ बताओ वहाँ बैठे जा रहे हैं। कुर्सी बताओ कुर्सी बैठ जाए, खोपड़ी बताओ तुम्हें खोपड़ी बैठ जाए। ज्यादा नौटंकी ना पेलो, कायदे बैठो। बैठ रहे ना। अरे यार, कुछ नहीं, रोना नहीं, चींटी मर गई, चींटी मर गई। यार यहाँ कोई गिरा पड़ा है, तुम चींटी देख रहे हो? उठाओ इसको। उठे तो जा रहे हो, कितना उठा दे बताओ? तू छत्ती बैठा देगा उठा के? नहीं, तुम पेपर पढ़ लो पहले, क्या है कि तुमको कल आईएएस की परीक्षा जो देनी है। हाँ ठीक, नहीं तो कहो बैठा दे, तो छत्ती बताओ, फिर बाद में ना कहीं ना क्यों उतारो। अरे भैया, हमको कहीं ना बैठा रहो, पहले समय पीटी टूटी पड़ी। नहीं, ये कही रहे ना, तो कहो बैठा दे। ए, ऐसा है तुम खड़े हो जाओ और यहाँ से निकल जाओ। देखो, कायदे में बात करोगे तो सब कुछ कर देंगे, ऐसे अकड़ के बात करोगे तो हिलेंगे तक नहीं हो, तो थप्पड़ ऊपर से मार देंगे। भाई साहब, एक काम कीजिए, आप यहाँ से फूट लीजिए। ऐसे कहोगे तो चले जाएंगे। कैसे टूटी पीठी तुम्हारी? कैसे टूटी पीठी तुम्हारी? पीठी कैसे टूटी? कहाँ दे मारो? दही नहीं मारा है, सूते गए हैं। कैसे? लातन से, कुशन से, चप्पलन से, आओ कैसे? अरे मतलब काहे मारे गए हो यार? मतलब एक बार में अगर किसी को बात समझ में आ जाए तो खोपड़ी फोड़ ले हम। समझाते समझाते खोपड़ी में छेद हो जाता है हमारी। अरे हुआ ये है कि जो है हमें बहुत तेज गुस्सा लगाती है। हमें गुस्सा लगी, हमने जो है पड़ोसी हैं गुप्ता जी, उनकी छत पे दूध फेंक दिया, वो हमारी छत पे चाय फेंक दी, हम उनके दुई थप्पड़ हपक कर दिया, उनके तीनों लड़का मारी पीती तो डारिन। सबसे ज्यादा वो छोटा वाला लड़का मारी से। नाम बताओ। कहीं का? अरे परमात्मा, काका, दत्तू, अपना नाम बताओ यार। अच्छा, हम सोचे कि वो लड़का का नाम पूछ रहे हो। पापा आ गए तुम यहाँ, तुमका रहाइश नहीं हो, वही गंधैले कपड़ा पहने चले आ रहे हो मत। पापा, वो गुप्ता फिर से फेंक रहा चाय। अरे यार, गुप्ता बहुत परेशान करा, चलो आज इसकी ऐसी तैसी मारे डारा। चलो खड़े खाओ, चलो। पापा, वो का धरा है? तुम यार कुछ भी धरा हो, चलो तुम पहले चलो, बाहर चलो, घर चलो। अरे फीस, अरे दवाई, फीस, पर्चा। आओ आओ, जल्दी आओ, जल्दी चलो। अरे यार क्या कर रहे हो तुम? खड़े खड़े बिल्कुल धीरे धीरे चल रहे हो, जनवासे वाली चाल। एक घूसा मार देंगे, अभी दौड़ने लगोगे। चलो जल्दी बैठो वैसी। क्या हुआ है इसको? आंखें तो बड़ी लाल है। अरे डॉक्टर साहब, इनके भूत चढ़ा है। क्या चढ़ा? इनके भूत चढ़ा, भूत। ऐसा है, भूत कुछ नहीं होता, डराने वाला कोशिश ना करो। नाम बताओ इसका। चिकनगुनिया के लक्षण है, कुछ नहीं है। नाम बताओ यार, हु कर रहे बैठे बैठे। नाम पद्मेश, घर में पड्डी पड्डी कहे जात। तो तुम हमको इतना बता दो, पद्दी लिख दे कि पद्मेश लिख दे? तुम पड्डी ही लिखो, काहे कि स्कूल में सब इनका लोग पड्डी ही बुलावत। स्कूल में जब बोर्ड का पेपर भवा तो यू पड्डी ही लिखी आए, तो अभी पड्डी ही है। एक बात बताओ। पूछो। पद्दी नाम गंदा नहीं लगता? यार यहाँ जान के ऐसी तैसी हुई जा रही है, आदमी मरा जा रहा है, तुमको नाम गंदा लग रहा है। चाहे जितना डॉक्टरी पढ़ लो, दिमाग वही गंवारने वाला है। हाँ ठीक है, हम पागल है, हम बेवकूफ है, हमारा दिमाग गंवारों वाला है, लेकिन तुम इतना बता दो इसको दिक्कत क्या होती है? अरे इसको दिक्कत कुछ नहीं होती। तो क्यों आए हो यहाँ पे जब कोई दिक्कत नहीं होती तो? अरे हम कह रहे हैं इसको दिक्कत कुछ नहीं होती, बस केवल रात में पलथी मार के बैठ जाता है, और पड्डी बीमार है कि रट लगाना शुरू कर देता है। किसी कहो गला पकड़ ले, कहो किसी खोपड़ी फोड़ दे। अम्मा सब इनकी अस्पताल में भर्ती हैं, सबकी खोपड़ी फोड़ चुका है। हमारी खोपड़ी अब तक नहीं फोड़े, क्योंकि हम हेलमेट लगा लेते घर में बैठ के। इनको हम हर जगह लादे लादे घूम रहे हैं, बहुत हम इनसे परेशान हैं, तो आज यहाँ लेके आए हैं।
यार ये मुंह कैसे बनाए हैं? काहे डर लग रहा का? डर नहीं लग रहा है, हम ये सब भूत ऊत में नहीं मानते, भूत ऊत कुछ नहीं होता है। अरे होता है भाई, भूत ऊत होता है। कुछ नहीं होता, मार दे थप्पड़। अरे होता है भाई, कहो अभी हम दिखा दें, बस 3 बार धट बोलना पड़ेगा, फिर देखो भूत। बोलना नहीं लेकिन। नहीं नहीं देखो देखो, नहीं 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 देखो देखो तो अभी देखो। ए पट्टी, नहीं नहीं मम्मी, नहीं नहीं मम्मी, नहीं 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 देखो, नहीं मम्मी, नहीं नहीं मम्मी। ए पट्टी पट्टी ऐसी देखो, पट्टी पट्टी ऐसी देखो। धट धट धट। पट्टी बीमार है, पट्टी बीमार है। देख क्या रहे हो टुकुर टुकुर? पता नहीं है? पट्टी बीमार है। यार ये भूत ऊत के चक्कर में मत खा ले, क्या यार? तांत्रिक वांत्रिक के पास लेके जाओ। अरे वहीं तो आ रहे हैं तांत्रिक वांत्रिक, सब इनका देख के डर के भाग गए। तो हम क्या करें, हमें मिले तुमको? क्या? हमने कुछ नहीं किया, हमने कुछ नहीं किया, हमने कुछ नहीं डरो नहीं, फोन है। कैसे रिंगटोन लगा? भूतिया बिल्कुल चुड़ैलों की हाथी कोई रिंगटोन में लगाता है? हेलो, हाँ काहे धोबी घाट में नहीं धुले जा रहे हैं का? हैं? आवाज नहीं आ रही तो कहाँ मर जाए बताओ, कहाँ खोपड़ी फोड़ ली जाए अपनी? हेलो, आई आवाज? जाना नहीं तो? अरे यार तुम चुप्पे बैठो थोड़ी देर। हेलो, जाना नहीं। हेलो, मरी गयो का कहा हुआ? आवाज आ रही? हेलो, नहीं जाना नहीं। अरे गेट कहाँ बंद कर लिया? पट्टी बीमार है, पट्टी बीमार